आज हम इंग्लिश क्लास 1 टॉपिक फर्स्ट रेनी डे को रीड करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों, लुक एट दिस पिक्चर। व्हाट इज इन दिस पिक्चर? यस, पिक्चर में क्या है? एक बारिश का दिन है। तो पॉइंट आउट करते हैं पिक्चर में क्या क्या चीजें हैं। यस, अ रेनी डे, अ वुमन whose name is Mrs. Arif, her daughter whose name is Salma, an umbrella, a blue raincoat, a school bag, yes, a school building. अब हम इस लेसन की रीडिंग करते हैं। तो टॉपिक है हमारा अ रेनी डे। इट इज रेनिंग। इट इज रेनिंग। मिसेज आरफ इज टेकिंग हर डॉटर सलमा टू स्कूल। मिसेज आरफ इज टेकिंग हर डॉटर सलमा टू स्कूल। मिसेज आरफ is carrying an umbrella. Mrs. Arif is carrying an umbrella. Salma is wearing a blue raincoat. Salma is wearing a blue raincoat. Salma is holding a school bag in her hand. Salma is holding a school bag in her hand. The school door will be closed at 7:30 a.m. The school door will be closed at 7:30 a.m. They are walking quickly. They are walking quickly. They want to reach the school in time. They want to reach the school in time. बच्चों, अब हम इसको ट्रांसलेट करते हैं। A rainy day, बारिश का एक दिन। It is raining, बारिश हो रही है। Mrs. Arif is taking her daughter Salma to school. मिसेज आरफ अपनी बेटी सलमा को स्कूल ले जा रही है। मिसेज आरफ इज कैरिंग एन अम्ब्रेला। मिसेज आरफ एक छतरी उठाए हुए है। सलमा इज वेयरिंग अ ब्लू रेनकोट। सलमा एक नीले रंग की बरसाती पहने हुए है। सलमा is holding a school bag in her hand. सलमा अपने हाथ में एक स्कूल बैग पकड़े हुए है। The school door will be closed at 7:30 a.m. स्कूल का दरवाजा सुबह 7:30 पर बंद हो जाएगा। They are walking quickly. वो तेजी से जा रही हैं। They want to reach the school in time. वो वक्त पर स्कूल पहुंचना चाहती हैं। अब हम चलते हैं अपनी हेल्पलाइन पे। हेल्पलाइन में हम सबसे पहले लिस्ट ऑफ नाउन्स पढ़ते हैं। A rainy day, बारिश का एक दिन। A woman, एक औरत। मिसेज आरफ। डॉटर, बेटी। सलमा। अम्ब्रेला, छतरी। रेनकोट, बरसाती। स्कूल बैग। स्कूल। अब हम एक्शन वर्ड्स की लिस्ट चेक करते हैं। रेन, बारिश।
रेनिंग बारिश हो रही है। कैरी उठाना, कैरिंग उठाए हुए। वेयर पहनना, वेयरिंग पहने हुए। होल्ड पकड़ना, होल्डिंग पकड़े हुए। क्लोज बंद होना, क्लोज बंद। वॉकिंग वॉक पैदल चलना, वॉकिंग जा रही है। वांट चाहती हैं। रीच पहुंचना। विल बी होगा, होंगे, होगी। बच्चों इस हेल्पलाइन को अच्छी तरह रिमेंबर करें। अब हम चलते हैं लेसन की एक्टिविटीज की तरफ। तो फर्स्ट एक्टिविटी है आंसर दीज क्वेश्चंस। बच्चों पिक्चर को देखना है, फिर आपने आंसर देने हैं। The first question, where is Salma going? Where is Salma going? Yes, school. Salma is going to school. Who is carrying an umbrella? Yes, Mrs. Araf. Mrs. Araf is carrying an umbrella. What is Salma wearing? Yes, blue raincoat. Salma is wearing a blue raincoat. Who is holding a school bag? जी, okay, Salma. Salma is holding a school bag. अब हम नेक्स्ट एक्टिविटी की तरफ चलते हैं। तो हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है चेंज द सेंटेंसेस इनटू नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए बच्चों हम क्या करते हैं? तो वर्ड नॉट को हम नेगेटिव सेंटेंसेस में इस्तेमाल करते हैं। द वर्ड नॉट इज यूज्ड टू मेक नेगेटिव सेंटेंसेस। बच्चों एक रूल और ज़हन में रखें कि जो वर्ड नॉट है ये कहाँ लगाना है। तो द वर्ड नॉट इज ऑलवेज प्लेस्ड बिफोर द वर्ब। नॉट को हमेशा वर्ब से पहले लगाया जाता है। तो हम सेंटेंसेस लेते हैं। इट इज रेनिंग। जी बच्चों वर्ब कौन सा है? रेनिंग। तो इससे पहले क्या बनाएंगे? ब्लैंक स्पेस। It is blank space raining। तो नॉट को कहां प्लेस करना है? Yes, blank space में। It is not raining। Mrs. Araf is carrying an umbrella। तो इसमें verb yes, carrying। तो carrying से पहले हमने blank space बनाई। Mrs. Araf is blank space carrying an umbrella। तो Mrs. Araf is not carrying an umbrella। Salma is wearing a blue raincoat। तो इसमें verb कौन सा है? wearing। तो wearing से पहले blank space बनाई। Salma is blank space wearing a blue raincoat। तो Salma is not wearing a blue raincoat। The school door will be closed at 7:30 a.m. तो बच्चों यहाँ एक और रूल आप समझ लें कि will be और shall be हो तो will के बाद और be से पहले हमने blank space बनानी है, फिर हमने not को वहाँ प्लेस करना है। तो हम बनाते हैं blank space। The school door will blank space be closed at 7:30 a.m. The school door will not be closed at 7:30 a.m. हमारी एक्टिविटी कंप्लीट हुई। तो हम चलते हैं नेक्स्ट एक्टिविटी की तरफ। नेक्स्ट एक्टिविटी है कंप्लीट द सेंटेंसेस विद इज और आर। ये है यूज ऑफ इज
और इसके लिए हम कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। तो पहला रूल, आई एम, वी आर, यू आर, दे आर, और प्लूरल नाउन के साथ भी आर इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए रूल है कि ही इज, शी इज, इट इज, और सिंगल नाउन के साथ इज को इस्तेमाल करेंगे। अब हम सेंटेंसेस लेते हैं। इट ब्लैंक स्पेस रेनिंग। इट के साथ क्या आएगा बच्चों? यस, इज। इट इज रेनिंग। मिसेज आरफ ब्लैंक स्पेस कैरिंग एन अम्ब्रेला। जी बच्चों, मिसेज आरफ क्या है? ए सिंगल नाउन। ये एक सिंगल नाउन है, तो मिसेज आरफ के साथ क्या आएगा? यस, इज। मिसेज आरफ इज कैरिंग एन अम्ब्रेला। दे ब्लैंक स्पेस वॉकिंग क्विकली। दे के साथ क्या इस्तेमाल करते हैं बच्चों? यस, आर। दे आर वॉकिंग क्विकली। सलमा ब्लैंक स्पेस wearing a blue raincoat. सलमा क्या है? यस, सिंगल नाउन, तो इसके साथ क्या हम लगाएंगे? यस, इज लगाएंगे। सलमा इज wearing a blue raincoat। आज की हमारी ये एक्टिविटी कंप्लीट हुई। प्यारे बच्चों, इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें और अपने दोस्तों से शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज।